हे गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। आज के मिनी ब्लॉग में ये देखिए अरोरा डैम है, जो कि सामने आपको दिख रहा है ना, वो है अरोरा किला। और ये देख सकते हैं शाम का टाइम हो गया, सनसेट का व्यू है एकदम। यहाँ शांति और चिड़ियों का आवाज़। कल से बारिश गाइस हो रहा था और पानी देखिए पूरा भर चुका है अरोरा डैम में। ये पूरा अरोरा डैम है, उस तरफ फाटक है और इस तरफ देखिए पूरा किनारा। इस तरफ देखिए लखनिया दरी है, ये लखनिया दरी का पानी जाता है इसी में, तो बारिश होती है ज़्यादा।